बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साहब, कैसे हैं साहब? खैरियत से ठीक ठाक हैं? अच्छा, ये अभी हम दानगली पुल पे आए हैं जी, और यहाँ से आपको थोड़ी सी अपडेट देते जाएं। और ये देखें बाबे सईद यूसुफ ज़रदा गिलानी, और ये यहाँ से दानगली का ब्रिज स्टार्ट होता है जी। ये जो अभी इस तरफ वाली साइड है, ये रावलपिंडी कलर सैदा की तरफ जाती है, डडियाल कश्मीर रोड है। और अगर दूसरी साइड आप देखें तो ये जनाब डडियाल चकसवारी कश्मीर की तरफ, ये जो आपको पहाड़ नज़र आ रहा है, ये डडियाल चकसवारी कश्मीर की तरफ जाता है। अच्छा जी, अपडेट है जी आज की। तो ये देखें, ये नीचे दरिया का पानी आप देख सकते हैं, इसका लेवल कितना नीचे आ गया है। वो देखें जनाब, ये आपको मिट्टी आ रही है नज़र, और वो पत्थर भी आपको आ रहे हैं नज़र, बीच में से जो पड़े हुए वो भी बाहर आ गए। और ये आप दरिया की मिट्टी देख रहे हैं, ये भी बिल्कुल बाहर आ गई है, सामने नज़र आ गई। मतलब कि दरिया का पानी काफ़ी ज़्यादा, इसका लेवल नीचे आ गया, ये खुश्क होने पे आया हुआ है, और बारिशें नहीं हो रही हैं, और पानी दिन ब दिन यहाँ पे खुश्क हो रहा है। और हालांकि ऐसा बहुत कम होता है अभी, क्योंकि बारिशें बिल्कुल भी नहीं हुई हैं। तो ये है, तो अभी ये देखें, ये साथ का एरिया है, वो ग्रीन बेल्ट है सारा। ये देखें इधर, ये ग्रीन बेल्ट है सारा, ये सारा ग्रीन बेल्ट आपको नज़र आ रहा है। अच्छा, ये है जी, ये दानगली का पुल है जी। ये देखिए, ये सामने पुल, वो सामने चकसवाड़ी डडियाल मीरपुर की तरफ, ये सामने आपकी पहाड़ी आ रही है नज़र, ये कश्मीर के पहाड़ हैं जी। अच्छा जी, अब आपको दरिया की दूसरी साइड की तरफ लेके जाते हैं जी, और यहाँ से आपको देखते हैं जी, ये देखें जी, ये है जी, ये है जी दरिया की इसका दूसरा साइड जी, जहाँ पे पहले पुराना वो स्टील का ब्रिज होता था जी, फोटो वाला पुल। ये देखें, ये केबलें आपको आ रही है नज़र पुराने पुल की, ये देखें, ये है जी वो केबलें। अब तो सारी टूट फूट गई हैं जी, अब तो उसका नशर ही गायब हो गया है। ये इसके पुराने पिलर देखें आप, ये, और ये देखें, और इधर वो ये कुछ दो भाई हैं जी, ये नीचे से कुछ कचरा वगैरह यहाँ से चुन रहे हैं। ये देखें, अच्छी बात है, यहाँ से सफाई वगैरह होनी चाहिए। और ये नीचे इसकी ग्रीन बेल्ट है जनाब, ये देखें, ये इसका ग्रीन बेल्ट है सारा नीचे, और दरिया का पानी काफ़ी नीचे है जी। ये देखें, ये पहाड़ है सामने, कश्मीर के पहाड़ है, और वो है ये जो जिसके इस साइड की तरफ पीछे जाते जाएंगे, ये आगे कश्मीर का एरिया है सारा। और अभी पानी का लेवल तो इंतहाई नीचे आ गया, बहुत ज़्यादा डाउन चला गया पानी। और ये इस तरफ है जी, ये इस तरफ आप आते हैं तो ये है, ये साइड है जी कलर सैदा रावलपिंडी वाली साइड है, डडियाल शहर कश्मीर जिसको बोलते हैं हम। और अगर आप ये, और अगर इस वाली साइड की तरफ बात करते हैं तो ये है जी कश्मीर वाली साइड, ये डडियाल चकसवारी मीरपुर वाली साइड है। अभी आपको थोड़ा सा आगे लेके जाते हैं और दिखाते हैं, थोड़ा सा व्यू आपको चेक कराते हैं ब्रिज का जी। ये इसकी सेफ्टी वाल है पुल की, ये इन्होंने अच्छी बनाई हुई है, ठीक है। यहाँ से यह है कि कोई गाड़ी मोटरसाइकिल या जो पैदल चलने वाले उनके लिए भी बड़ी सेफ्टी है।
और वो ये वाल उस तरफ भी बनी हुई है, सेफ्टी वाल बनी हुई है। और ये है तो सेफ्टी के लिए बड़ी अच्छी चीज़ है। और इसके बाद ये है जी, वो देखें जो पहले पुराना पुल होता था, जहाँ से अगर किसी को याद हो जी, वो पहले एक एक गाड़ी यहाँ से गुजरती होती थी, एक गाड़ी वेट करती होती थी। और अभी देखें इस पुल की हालत आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल टूट फूट गया है, सिर्फ इसकी केबलें ही नज़र आ रही हैं और तो कुछ नहीं है। ये आपको इसके पिलर और इसकी केबलें ही नज़र आ रही हैं, बाकी तो जनाब इसका कुछ नहीं रहा। ये है जी, और यहाँ से अगर आप नीचे पानी देखते हैं जी, ये नीचे है जी। वो सामने होटल हैं जी, कोई रेस्टोरेंट बनने हुए होटल हैं, जिसने कोई खाना पीना रिफ्रेशमेंट करनी हो। तो ये है जी आपकी शायर कश्मीर वाले पहाड़ हैं जी ये। और वो सामने वाले पहाड़ जो हैं कहे डडियाल और मीरपुर वाले, वो ज़रा बड़े पहाड़ हैं, वो देखें वो सामने वो आपको नज़र आ रहे हैं। और ये इस तरफ वाले, ये नीचे देखें जी, ये भाइयों ने कश्तियाँ यहाँ पे खड़ी की हैं। ये आपको कश्तियाँ वगैरह नज़र आ रही हैं। ये क्या है जी पानी में, यहाँ पे कश्तियाँ वगैरह भी यहाँ पे नीचे हैं। और अगर किसी ने, अरे तो भाई कश्ती लेकर जा रहे हैं। आज चप्पू की मदद से भाई कश्ती लेकर जा रहा है जनाब। इन्होंने अपनी कश्ती यहाँ से निकाली है और ये आहिस्ता आहिस्ता अब यहाँ से ये जा रहे हैं। अब इन्होंने वो देखें, तो आप ये दान गली का थोड़ा सा विज़िट आपको कराना था कि आज की अपडेट के लिए कि यहाँ पे बारिशें नहीं हुई हैं, तो उस हवाले से इसके थोड़ा सा आपको ये झेलम का व्यू कराना था कि बारिश ना होने के सबब झेलम की क्या सूरत हाल हो चुकी है। पानी इंतहाई खुश्क हो चुका है, इंतहाई लो लेवल पे आ चुका है। अगर कुछ अर्सा मज़ीद बारिशें ना हुई तो ये जो भी यहाँ पे पानी आपको थोड़ा सा नज़र आ रहा है, तो ये भी पानी खुश्क हो जाएगा। तो अल्लाह करे जी बारिशें हों और ताकि यहाँ से ये जो खुशहाली है पाकिस्तान में चल रही है ये ख़त्म हो सके। ये देखें, ये वाला व्यू देखें, अब ये वाला व्यू कितना आपको शानदार व्यू नज़र आ रहा है इस तरफ से, ये देखें।
ये जनाब अकेले ही जा रहे हैं कश्ती लेके और अपने मंजिल की तरफ रवान दवाएँ। रवां दवाएँ जी, गाड़ियाँ अपनी स्पीड में जा रही हैं। और ये रोड भी, पुल की रोड भी काफ़ी अच्छी बनी हुई है। ये तो पुरानी बनी हुई है और ये तो काफ़ी अच्छी रोड इन्होंने बनाई हुई है।